अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आइए हमारे साथ रहें। आज हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं शाही बाग के खूबसूरत नज़ारे और यहाँ के ऊंचे ऊंचे पहाड़े और वाटरफॉल है, जहाँ पर दो वाटरफॉल एक साथ वाक़ है। एक ये है और दूसरा दूसरी तरफ पे ये है। ये हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं। ये वाक़ है शाही बाग में। आइए हमारे साथ रहें।